हेलो नमस्कार दोस्तों, आई होप आप सभी ठीक होंगे। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल SJK740 में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको CSIR IITR लखनऊ जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट GSC रिक्वायरमेंट 2025 के टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड के बारे में अपडेट कर रहा हूं, जिसके लिए 10 पोजीशनों के लिए वैकेंसीज निकाली गई थी, जिसके फॉर्म फिलअप किए गए थे 17 फरवरी 2025 में। अगर आपने भी इसके फॉर्म फिलअप किए गए थे, जिसके एग्जाम जो हाल ही में कंडक्ट हुए हैं अप्रैल के महीने में 27/4/2025 में, ठीक है, तो उनकी टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड आना स्टार्ट हो चुके हैं। आप हमारे वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स के थ्रू अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे और साथ में अपना रिजल्ट भी देख पाएंगे आज के दिन ही। ठीक है, ये थी शॉर्ट जानकारी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।